हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल बिंदास पहाड़ी गर्ल। सो अभी यहाँ पे बहुत बारिश हुई है। मॉर्निंग से यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है और बहुत अच्छा ही मौसम हो रखा है, बहुत अच्छा व्यू है। मैं आपको अपनी छत से दिखाती हूँ। तो कितना प्यारा व्यू लग रहा है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा हवा चल रही है, तो शायद थोड़ी हवा चलनी काम आएगी। मौसम बहुत अच्छा हो रखा है। सो गाइस, मैंने सोचा था आज जब मैं मॉर्निंग जिम जाऊंगी तो मैं जिम की वीडियोस बनाऊंगी, बट यहाँ पे बारिश इतनी हो रही थी कि मैं जिम जा ही नहीं पाई। तो अब देखते हैं, कल अगर मैं जाती हूँ तो फिर कल मैं आपको जिम दिखाऊंगी और जिम की वीडियोस वगैरह जो भी है वो बनाऊंगी। और आज मैं देखती हूँ यहाँ पे कालागढ़ में वैसे यहाँ पे कुछ है नहीं घूमने के लिए, बट यहाँ पे हैं कुछ चीज़ें जहाँ पे आप जाके विज़िट कर सकते हो। अगर कभी आप आओ तो कुछ चीज़ें हैं जहाँ पे आप घूम सकते हो। बाकी मैं अभी इस वीडियो में तो वो नहीं दिखाऊंगी, क्योंकि आज तो शायद मुश्किल है, क्योंकि बारिश हो रही है तो लगता नहीं है कि बारिश बंद होगी। मौसम ऐसे ही हो रखा है, क्या पता फिर हो जाए तो फिर शाम को तो क्या पता ना जा पाऊँ। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको यहाँ का मतलब जो कालागढ़ में है घूमने के लिए थोड़ी बहुत जगह वहाँ का दिखाऊंगी आपको उस वीडियो में। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।